तो कैसे हो सब लोग। आज बनाएगा लच्छा पराठा, वो भी आटे का, मैदे का नहीं। दिख रहा है ना एकदम मस्त, लेयर पे लेयर। जो लोग बोलते नहीं बनता वो लोग देखो, ऐसा 2 कप आटा लेने का, नमक तो बहुत जरूरी ना, थोड़ा थोड़ा पानी मिला के जैसे रोटी बनाते वैसा डो बनाने का। और सुनो, तुम इसमें अजवाइन भी डाल सकते हैं। इसका छोटा छोटा पेड़ा बना के जैसे रोटी बेलता ना वैसे ही बेलने। अब हमारा रोटी तैयार। अब इसमें थोड़ा घी लगाने का और उसको फैलाने, जैसे मैं डिजाइन बनाता ना वैसे ही करने का। बचपन में कैसे पेपर फोल्ड करते थे वैसा। अब उसको टेढ़ा करके ऐसा गोल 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 करने का, और आखिर का पुचड़ी ऐसा अंदर की तरफ करके घुसेड़ देने का, जैसे लेडीज लोग बाल बांधते हैं ना वैसे। अब फिर से रोटी बनाने का। हो गया ना जी एकदम मस्त। अब तवे पे थोड़ा घी लगाने का और हमारा रोटी डालने का। देखो थोड़ा बहुत पटेगा ना